Good morning students. Today we will start next lesson of genetics, chapter 6, that is molecular basis of inheritance. So in this chapter we will cover structure of polynucleotide chain, DNA, RNA word, then central dogma, replication, transcription, translation, genetic code. So these are the topics which we will cover in this chapter. So first of all, that is nucleic acids, DNA and RNA. These are the main building blocks of genetic material. DNA is main genetic material in most of the organisms, and RNA is genetic material in some viruses. RNA mainly act as messenger, because RNA is mainly have three types, and in this messenger RNA mainly convey genetic information from DNA to ribosome. Then structure of polynucleotide chain. Polynucleotide means that is a sequence of nucleotide joined together. Poly means many. So polynucleotides are polymer of nucleotides. DNA and RNA are polynucleotides. यहाँ हम बात कर रहे हैं जैसे nucleotides की. It mainly contain three components. First is the nitrogenous base. Second one is the that is pentose sugar. अगर हम RNA की बात करें so there is ribose in RNA, and in case of DNA there is deoxyribose sugar. And third component is the phosphate group. Then next one is the structure of polynucleotide chain. So mainly nitrogenous bases are of two type, purines and pyrimidines. Purines की अगर हम बात करें तो इसमें आता है आपका adenine and guanine, and in case of pyrimidines there are cytosine, thymine and uracil. अगर हम RNA की बात करें तो RNA में जो nitrogenous bases होते हैं दोज आर adenine, guanine, uracil and cytosine. RNA के केस में थायमिन नहीं होगा. एंड इन केस ऑफ DNA फोर नाइट्रोजनस बेसिस आर एडनिन, ग्वानिन, थायमिन एंड साइटोसिन. मींस कि एडनिन, ग्वानिन एंड साइटोसिन आर सेम. इन केस ऑफ DNA एंड RNA देर इज ओनली वन डिफरेंस, दैट इज इन केस ऑफ RNA देर इज यूरेसिल, और DNA के केस में क्या होगा आपका, दैट इज थायमिन. Then packaging of DNA. So as we know that DNA contain negative charge, DNA is negatively charged. So DNA is wrapped around histone octamer to give nucleosome. As you can see in the diagram, DNA जो है histone octamer के means की वहां वो wrap हो गया है DNA, because DNA is negatively charged. These histones are the main basic proteins, and ये मिलके बनाते हैं आपका nucleosome. And nucleosome mainly contains 200 base pair. So अगर हम total number of nucleosome humans में निकालेंगे so it is by 6.6 into 10 raised to power 9 base pair. That is the means human genome contain complete genetic information of 6.6 into 10 raised to power 9 base pair, and that is divided by 200. So ये आपका आएगा 3.3 into 10 raised to power 7. Clear? So that is the total number of nucleosome in human. Then there is a difference in packaging of DNA in case of prokaryotes and eukaryotes. In case of prokaryotes, जैसे हम बात करते हैं Escherichia coli. In this case, DNA is not scattered throughout the cell. And as you know, DNA contains negative charge, clear? And then proteins, those are mainly contain positive charge, so they form nucleoid. And in case of eukaryotes, there is a set of, जैसे हमने पहले मैंने बात करी आपको, बताया packaging of DNA में कि there is a means कि histone proteins होती हैं, those are positively charged. So histones are rich in positively charged basic amino acids.
रेजिड्यूज, लाइसिन्स एंड आर्जिनिन, दीज आर द नेम ऑफ अमीनो एसिड्स. सो जैसे हमने बात करी थी हिस्टोन ऑक्टामर, सो एट हिस्टोन्स दे कंबाइन टू फॉर्म हिस्टोन ऑक्टामर. द सर्च फॉर जेनेटिक मटेरियल, एक्सपेरिमेंट्स टू प्रूव विच इज द जेनेटिक मटेरियल. सो वेरियस एक्सपेरिमेंट्स परफॉर्म किए गए मेनली ये पता लगाने के लिए कि क्या मटेरियल है जो कि एज अ जेनेटिक मटेरियल एक्ट कर रहा है, वेदर इट इज डीएनए, सॉरी आरएनए, प्रोटीन्स. सो ये पता लगाने के लिए अलग अलग एक्सपेरिमेंट्स करे गए. ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल, फर्स्ट वन इज द ग्रिफिथ एक्सपेरिमेंट, वेरी इंपॉर्टेंट. सो इन 1928 फ्रेडरिक ग्रिफिथ परफॉर्म्ड एक्सपेरिमेंट्स यूजिंग माइस एंड स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिया. स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिया मेनली हैज टू स्ट्रेन, स्ट्रेन मीन्स दोज आर जेनेटिक वेरियंट्स. वन इज स्मूथ स्ट्रेन एंड सेकेंड वन इज द रफ स्ट्रेन. जो स्मूथ स्ट्रेन था जिसे हम एस स्ट्रेन कह रहे हैं, दैट इज विरुलेंट. विरुलेंट मीन्स दैट कॉज डिजीज. सो उसमें क्या था, मेनली म्यूकस कोटिंग थी एंड दैट कॉजेज निमोनिया. और जो सेकेंड स्ट्रेन था दैट इज आर स्ट्रेन, दैट इज नॉन विरुलेंट, मीन्स दैट जो कि डिजीज कॉज नहीं कर रहा था, कोई म्यूकस कोट की फॉर्मेशन नहीं हो रही थी एंड दैट डजंट कॉज निमोनिया. सो यहाँ आपका एक्सपेरिमेंट बताया गया है इस रिप्रेजेंटेशन में जो कि ग्रिफिथ ने करा था. इन फर्स्ट केस उसने एस स्ट्रेन को इंजेक्ट करा माइस में. सो उसने क्या रिजल्ट देखा, दैट इज माइस डाई. इन सेकेंड केस उसने आर स्ट्रेन को इंजेक्ट करा था माइस में. सो उसने देखा कि माइस लाइव. देन इन थर्ड केस उसने क्या करा, जो किल द विरुलेंट एस स्ट्रेन बैक्टीरिया बाय हीटिंग. तो उसने क्या लिया, एस स्ट्रेन एंड यू कैन सी दैट इज विद इन द ब्रैकेट हीट किल्ड. सो जब उसने ये माइस में इंजेक्ट करा, सो अगेन इन दैट केस माइस लाइव. एंड इन फोर्थ केस उसने कॉम्बिनेशन लिया एस स्ट्रेन हीट किल्ड प्लस आर स्ट्रेन लाइव. तो जब उसने इसे इंजेक्ट करा था माइस में तो उसने जो रिजल्ट देखे दैट इज माइस डाई. अब देखो जब आर स्ट्रेन लिया गया उस केस में माइस जो था दैट इज लाइव, और जब आर स्ट्रेन को एस स्ट्रेन हीट किल्ड के साथ लिया गया देन माइस डाई. तो उसने अपनी इस एक्सपेरिमेंटेशन से क्या कंक्लूड करा, क्या रिजल्ट उसने निकाला. ही कंक्लूडेड दैट सम ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल ट्रांसफर्ड फ्रॉम द हीट किल्ड एस स्ट्रेन टू आर स्ट्रेन. उसने ये देखा कि ऐसा कुछ ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल है जो कि ट्रांसफर हो रहा है हीट किल्ड एस स्ट्रेन से आर स्ट्रेन में ट्रांसफर हो रहा है. और जब वो आर स्ट्रेन में पहुंच रहा है सो आर स्ट्रेन विकेम एस स्ट्रेन. मीन्स कि आर स्ट्रेन क्या था, नॉन विरुलेंट था. बट जब वो कुछ ऐसा ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल आर स्ट्रेन में पहुंचा देन आर स्ट्रेन ने एस स्ट्रेन की फॉर्म ले ली एंड दैट मीन्स विरुलेंट. एंड जब वो विरुलेंट बन गया एस स्ट्रेन, सो उसने स्मूथ पॉलीसेकेराइड कोटिंग बनाना स्टार्ट कर दी. सो मेनली यहाँ से यही ग्रिफिथ ने कंक्लूड करा दिस इज ड्यू टू द ट्रांसफर ऑफ द जेनेटिक मटेरियल. मीन्स कि कुछ ऐसा ट्रांसफर हुआ था एस ट्रेन से आर से जो कि आर ट्रेन को भी क्या बना दे रहा था, दैट इज एस ट्रेन मींस कि विरुलेंट फॉर्म दैट कॉजेस निमोनिया. देन देयर इज बायोकेमिकल कैरेक्टराइजेशन ऑफ ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल. सो मेन थ्री साइंटिस्ट ऑस्वर्ल्ड अवेरी, कोलिन मैकलियोड एंड मैकलिन एमसीकार्टी. मेनली उन्होंने जो अपना काम करा था टू डिटरमिन द बायोकेमिकल नेचर ऑफ ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल इन ग्रिफिथ एक्सपेरिमेंट, जो कि ग्रिफिथ ने अपना एक्सपेरिमेंट परफॉर्म करा ऑन माइस. देन मेनली उन्होंने ये पता लगाने के लिए कि वो क्या ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल था जो मेन ट्रांसफर हो रहा था. सो उन्होंने क्या करा, दे प्यूरिफाइड बायोकेमिकल्स प्रोटीन्स डीएनए आरएनए एटसेट्रा फ्रॉम द हीट किल्ड एस सेल्स टू सी विच वन कुड ट्रांसफॉर्म लाइव
आर सेल इंटू एस सेल। सो उन्होंने जो बायो हीट किल्ड एस सेल के जो बायोकेमिकल्स थे, प्रोटीन, डीएनए, आरएनए, उन्हें प्यूरिफाई करा ये पता लगाने के लिए कि आउट ऑफ दीज थ्री विच वन विल ट्रांसफर दैट इज टू द नेक्स्ट। सो दे डिस्कवर दैट, उन्होंने क्या कंक्लूड करा, डीएनए अलोन इज ट्रांसफॉर्म्ड आउट ऑफ दीज थ्री बायोकेमिकल्स, प्रोटीन, डीएनए, आरएनए, इसमें से बस जो डीएनए था वही ट्रांसफॉर्म करा था। प्रोटीजेस एंड आरएनएजेस डिडंट अफेक्ट ट्रांसफॉर्मेशन। जो प्रोटीन्स थी मींस की प्रोटीजेस, आरएनएजेस, एंजाइम्स उन्होंने ऐड करे थे जो कि उन्हें डाइजेस्ट करके, ट्रांसफॉर्मेशन में उनका कोई रोल नहीं था। डाइजेशन विद डीएनएज इनहिबिटेड ट्रांसफॉर्मेशन सजेस्टिंग दैट डीएनए कॉज द ट्रांसफॉर्मेशन। तो मेनली उन्होंने यही देखा कि जब वो व्हेन दे यूज डीएनएज मींस की अगेन एंजाइम, सो दैट मेनली इनहिबिट द ट्रांसफॉर्मेशन। सो जो मेनली ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल जिसे कहा गया, जो ट्रांसफॉर्म हो रहा था वन स्ट्रेन से दूसरे में, वो क्या था, डीएनए। सो उसे मेनली जेनेटिक मटेरियल कहा गया। सो ये जो एक्सपेरिमेंटेशन थी करवाई गई थी ये मेनली इसीलिए कि कौन सा ऐसा बायोकेमिकल जिसे हम कह सकते हैं कि जो कि एज अ जेनेटिक मटेरियल एक्ट कर रहा था। नेक्स्ट वन इज द हर्शी एंड चेज एक्सपेरिमेंट, ब्लेंडर एक्सपेरिमेंट, अगेन वेरी इंपॉर्टेंट। अब इस केस में उसने क्या लिए थे, बैक्टीरियोफेज। बैक्टीरियोफेज आर दोज वायरसेस दैट इन्फेक्ट बैक्टीरिया। सो यहाँ पर आप टू केसेस देख रहे हो इस डायग्राम में। जैसे फर्स्ट केस में उसने क्या करा, किस मीडियम में उसने बैक्टीरियोफेज को दैट इज ग्रो कराया था, दैट इज रेडियो एक्टिव लेवल्ड प्रोटीन कैप्सूल। ठीक है, सो उसने सल्फर, रेडियो एक्टिव सल्फर यूज करा था। देन इसमें मेन थ्री स्टेप्स हैं। फर्स्ट वन इज द इन्फेक्शन, जो रेडियो एक्टिव लेवल्ड प्रोटीन कैप्सूल था मीन्स की जो सल्फर का उसने रेडियो एक्टिव फॉर्म यूज करी थी। देन इन्फेक्शन करवाई मीन्स की जब उसने बैक्टीरियोफेज ने बैक्टीरिया को ई कोलाई लिया गया यहाँ पर, उससे ई कोलाई को इन्फेक्ट करवाया। नेक्स्ट वन इज द ब्लेंडिंग मीन्स मिक्सिंग ऑफ देयर विद इन जो उसका जेनेटिक मटेरियल था वहां पास हो गया वायरसेस का। देन थर्ड वन इज द सेंट्रिफिकेशन। सो उसने लास्ट में क्या देखा, नो रेडियो एक्टिव मीन्स की जो सल्फर था डिटेक्टेड इन सेल्स, जो बैक्टीरियल सेल था उसमें कोई सल्फर की रेडियो एक्टिव फॉर्म देखने को नहीं मिली। सो जो सल्फर रेडियोएक्टिव था वो कहाँ देखने को मिला, सुपरनेटेंट। सुपरनेटेंट मीन्स आफ्टर सेंट्रीफ्यूगेशन जो लिक्विड देखने को मिलता है अबव द सॉलिड, सो वहाँ रेडियोएक्टिव सल्फर जो देखने को मिला। एंड इन सेकेंड केस जैसे कि आप यहाँ देख सकते हो, ही लेवल्ड रेडियो एक्टिव लेवल डीएनए दैट इज फॉस्फोरस। अगेन डीएनए कंटेन्स फॉस्फेट ग्रुप। सो अगेन सेम वही प्रोसेस रहा, इन्फेक्शन, ब्लेंडिंग, सेंट्रिफिकेशन। सो अब लास्ट में उसने क्या देखा, रेडियो एक्टिव फॉस्फोरस डिटेक्टेड इन सेल्स, क्लियर। और जो सुपरनेटेंट था दैट इज नो रेडियो एक्टिविटी डिटेक्टेड इन सुपरनेटेंट। सो हर्शी एंड चेज ने मेनली यहाँ से अपने इस एक्सपेरिमेंटेशन से यही कंक्लूड करा था कि अगर प्रोटीन और डीएनए में जो डीएनए था वो आपका बैक्टीरियल सेल में ट्रांसफॉर्म हो रहा था, क्लियर, क्योंकि उसने दैट इज रेडियो डीएनए इज रेडियो एक्टिव फॉस्फोरस लेवल लिया गया था एंड इन केस ऑफ प्रोटीन दैट इज सल्फर। तो यहाँ पर आपका ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन से एक्सप्लेन करा गया विद द हेल्प ऑफ फ्लो चार्ट टू प्रेपरेशंस ऑफ बैक्टीरियोफेज। सो फर्स्ट वी विल डिस्कस दैट इज फर्स्ट केस, पुट इन मीडियम कंटेनिंग रेडियो एक्टिव सल्फर। बैक्टीरियोफेज को उसने किस मीडियम में डाला, दैट इज दैट मीडियम कंटेनिंग रेडियो एक्टिव सल्फर। प्रोटीन्स वर लेवल्ड विद S35, क्लियर, दैट इज रेडियो एक्टिव सल्फर। देन उसने इन्फेक्ट कराया ई कोलाई को। ई कोलाई सेल्स वर जेंटली एजिटेटेड इन अ ब्लेंडर। फेज पार्टिकल्स वर सेपरेटेड फ्रॉम बैक्टीरिया। देन फर्दर सेंट्रीफ्यूगेशन कराई गई। द हैवियर बैक्टीरियल सेल्स आर फॉर्म्ड एज अ पैलेट एट द बॉटम। सो आफ्टर सेंट्रीफ्यूगेशन उसने यही देखा कि
बैक्टीरियल सेल में कोई रेडियोएक्टिव सल्फर की फॉर्म देखने को नहीं मिली। देन इन सेकेंड केस ही पुट द बैक्टीरियोफेज इन मीडियम कंटेनिंग रेडियोएक्टिव फॉस्फोरस। देन डीएनए वॉज लेबल्ड विद रेडियोएक्टिव फॉस्फोरस, अगेन सेम ई कोलाई को इन्फेक्ट करवाया गया। देन ई कोलाई सेल्स को एजिटेटेड इन अगेन ब्लेंडिंग करवाई गई। क्लियर। देन नेक्स्ट वन इज द फेज पार्टिकल्स वर सेपरेटेड फ्रॉम बैक्टीरिया, उन्हें सेपरेट करा गया। देन फर्दर सेंट्रीफ्यूगेशन करवाई गई। लास्ट में क्या देखने को मिला रिजल्ट में, द लाइटर वायरल कॉम्पोनेंट्स आउटसाइड द बैक्टीरियल सेल्स रिमेन्ड इन द सुपरनेटेंट। मीन्स की जो रेडियो एक्टिव डीएनए था दैट इज वो बैक्टीरिया को इन्फेक्ट कर चुका था। क्लियर। तो ये था आपका हर्शे एंड चेज एक्सपेरिमेंट की जो मेनली उसने करवाया था बैक्टीरियो फेज लिए थे रेडियो एक्टिव फॉर्म्स एंड देन ईकोलाई को इन्फेक्ट करवाया गया। एंड लास्ट में ये देखा कि कौन सी फॉर्म है जो कि दैट इज बैक्टीरिया को मेनली आफ्टर सेंट्रीफ्यूगेशन हमें देखने को मिल रही है जो कि ट्रांसफॉर्म हो रही है, सो दैट इज डीएनए। देन हर्शे एंड चेज ने अपने जिसे ब्लेंडर एक्सपेरिमेंट भी कहा गया है, दे फाउंड दैट सुपरनेटेंट कंटेन्स वायरल प्रोटीन लेबल्ड विद S35। दिस शोज दैट वायरल प्रोटीन हैड नॉट एंटर्ड द बैक्टीरियल सेल। सो वो बात कर रहे हैं फर्स्ट केस में जो वायरल प्रोटीन थी लेबल्ड विद S35 रेडियोएक्टिव सल्फर, वो सुपरनेटेंट में देखने को मिला। क्लियर। तो इससे यहाँ उन्होंने ये पता लगाया सुपरनेटेंट में वो रेडियोएक्टिव फॉर्म देखने को मिली, इट मींस दैट कि उसने बैक्टीरियल सेल को इन्फेक्ट नहीं करा था, वायरल प्रोटीन जो बैक्टीरियल सेल के अंदर नहीं गई है। बट इन सेकेंड केस बैक्टीरियल पैलेट कंटेन्स रेडियोएक्टिव फॉस्फोरस, दिस शोज दैट वायरल डीएनए लेबल्ड विद P32 रेडियोएक्टिव फॉस्फोरस had entered the bacterial cells. This proves that DNA is the genetic material. But second case में क्या था, जो bacterial pellets थे वहाँ radioactive phosphorus की form देखने को मिली। So यहाँ से ये पता चला कि जो viral DNA है जो कि radioactive phosphorus से level था वो bacterial cell में enter कर चुका है। So यहाँ से ये proof हुआ कि genetic material कौन act कर रहा है, that is DNA. प्रॉपर्टीज ऑफ जेनेटिक मटेरियल, कौन कौन सी ऐसी प्रॉपर्टीज हैं जो कि जेनेटिक मटेरियल में होने चाहिए। फर्स्ट, वी एबल टू जेनरेट इट्स रेप्लिका। रेप्लिकेशन मीन्स जेनेटिक मटेरियल में क्या कैपेबिलिटी होनी चाहिए टू रेप्लिकेट, जो अपनी जैसी और कॉपीज बना सके। केमिकली एंड स्ट्रक्चरली वी स्टेबल, केमिकल स्टेबिलिटी स्ट्रक्चर स्टेबिलिटी जेनेटिक मटेरियल में होनी चाहिए। Provide the scope for mutation that are required for evolution. Then again, they have the capability to mutate because mutations are necessary in case of evolution. We able to express itself in the form of Mendelian characters. So genetic material means जो Mendelian character जो हमने अपने last chapter में बात करी थी, means जो transfer हो रहे थे from one generation to the other. Then there is a comparison. DNA is a better genetic material. So comparison of DNA with RNA. DNA mainly contains two strands. We already discussed these topics in our previous class, that is biomolecule chapter. Clear? So DNA में main two strands होते हैं. So जब heating करते हैं तो वो दोनों क्यों जाते हैं? Separate. If suitable conditions are provided, then DNA is less reactive and more stable. कम रिएक्टिव होता है, स्टेबिलिटी ज्यादा होती है। एंड अगर हम नाइट्रोजन बेस की बात करें तो थायमिन इंस्टेड ऑफ यूरेसिल ऑल्सो गिव स्टेबिलिटी टू डीएनए। तो यहाँ पर थायमिन होता है, ठीक है, थ्री तो होते ही है एडनिन ग्वानिन एंड साइटोसिन, बट यहाँ साथ में थायमिन होता है जो कि उसको ज्यादा स्टेबिलिटी प्रोवाइड करते हैं। म्यूटेशन रेट डीएनए में स्लो होता है, बेटर फॉर स्टोरेज ऑफ जेनेटिक इन्फॉर्मेशन ड्यू टू इट्स स्टेबिलिटी। सो जेनेटिक इन्फॉर्मेशन को ये मीन्स कि अच्छे तरीके से स्टोर रखता है बिकॉज इट इज मच स्टेबल। अगर हम बात करें आरएनए की, सो देयर इज टू हाइड्रोक्सिल ग्रुप इन आरएनए न्यूक्लियोटाइड्स दैट मेक्स आरएनए लेवाइल। लेवाइल मीन्स दैट इज
जो कि जैसे हम ये कह सकते हैं कि अपनी फॉर्म को ऑल्टर करता है बहुत जल्दी एंड डिग्रेडेबल। सो टू हाइड्रोक्सिल ग्रुप्स होने के कारण जो आरएनए न्यूक्लियोटाइड है वो उसमें टू ओएच ग्रुप होते हैं। सो उसके कारण वो क्या बनाते हैं आरएनए को, मच लेवाइल एंड डिग्रेडेबल। देन आरएनए इज कैटालिटिक, एक्ट एज अ कैटलिस्ट, हेंस रिएक्टिव एंड अनस्टेबल होता है, ज्यादा रिएक्टिव होता है। म्यूटेशन रेट इसमें फास्ट होता है इन केस ऑफ आरएनए, एंड बेटर फॉर ट्रांसमिशन ऑफ जेनेटिक इंफॉर्मेशन। जेनेटिक इंफॉर्मेशन की ट्रांसमिशन के लिए भी दैट इज बेटर। सो अगर जैसे यहाँ बताया गया है ग्रिफिथ एक्सपेरिमेंट में, व्हेन द बैक्टीरिया वाज हीट किल्ड, एटलीस्ट सम ऑफ द प्रॉपर्टीज ऑफ जेनेटिक मटेरियल डिडंट डिस्ट्रॉय बिकॉज ऑफ हिज स्टेबिलिटी। अब जैसे उसने क्या करा था, जो एस स्ट्रेन था उसकी हीटिंग करी थी, बट आफ्टर हीटिंग में जब उसने ग्रिफिथ्स ने एस स्ट्रेन को माइस में इंजेक्ट किया, उस केस में माइस मीन्स की डेड नहीं हुआ था, माइस इज लाइव। सो यहाँ ये कहा गया है कि कुछ ऐसी प्रॉपर्टी थी जो कि डीएनए में जो कि हीट के बाद भी डिस्ट्रॉय नहीं हुई, बिकॉज हम यहाँ पर ये कह रहे हैं कि डीएनए इज मच स्टेबल। देन आरएनए का बताया यहाँ पर, आरएनए का म्यूटेशन रेट फास्ट होता है, इसीलिए जो आरएनए वायरसेस जैसे टीएमबी, क्लियर। देन आपका ये आ गया क्यूवी बैक्टीरियोफेज विद शॉर्टर लाइफ स्पैन, म्यूटेट एंड इवॉल्व फास्टर। लाइफ स्पैन शॉर्ट होता है बट फास्ट रेट पर वो म्यूटेट करते हैं, अपने आप में चेंज लाते हैं। आरएनए कैन डायरेक्टली कोड फॉर सिंथेसिस ऑफ प्रोटीन्स, हेंस कैन इजिली एक्सप्रेस द कैरेक्टर्स। आरएनए मेनली कोड करते हैं प्रोटीन फॉर्मेशन के लिए, सिंथेसाइज करते हैं प्रोटीन्स को। सो डीएनए भी मेनली डिपेंड होता है आरएनए के ऊपर ही फॉर प्रोटीन सिंथेसिस। देन आरएनए वर्ड, आरएनए वाज द फर्स्ट जेनेटिक मटेरियल, अगर हम बात करें फर्स्ट जेनेटिक मटेरियल दैट इज आरएनए। एसेंशियल लाइफ प्रोसेसेस इवॉल्व अराउंड आरएनए, फॉर एग्जांपल मेटाबॉलिज्म, ट्रांसलेशन, स्प्लाइसिंग, ये हम नेक्स्ट करेंगे आपके सेंट्रल डोग्मा में कवर करेंगे। इट टेक्स एज जेनेटिक मटेरियल एंड कैटलिस्ट, इट इज रिएक्टिव अनस्टेबल, ठीक है, मीन्स की स्टेबिलिटी नहीं होती इसमें ज्यादा अगर हम डीएनए के साथ कंपेयर करें। डीएनए इवॉल्व फ्रॉम आरएनए फॉर स्टेबिलिटी, और डीएनए भी कहाँ से इवॉल्व हुआ, फ्रॉम आरएनए, एंड दैट इज मच स्टेबल देन आरएनए। सो इट इज अबाउट, इसमें हमने ये करा आपके एक्सपेरिमेंटेशन जो कि ये प्रूफ करते हैं कि जो जेनेटिक मटेरियल है दैट इज डीएनए। सो नेक्स्ट टॉपिक हम कवर करेंगे अपनी नेक्स्ट असाइनमेंट में। थैंक यू।